देखिए दोस्तों किस तरह से बॉल वाली फिश है, ये बॉल की तरह फूली हुई है। भाई ने पकड़ी है, इनको ये पानी में डाल रहा है क्योंकि इनके अंदर हवा भरी हुई है। इनके साथ हम बैट बॉल भी खेल सकते हैं, बहुत अच्छी फिश है ये देखिए ये इस तरह से रहती है छोटी छोटी सी, और जब इन्हें कोई छेड़ता है तो ये बॉल की तरफ फूल जाती है और फिर इनके साथ हम बैट बॉल भी खेल सकते हैं। वो गायब हो गई।